بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائمون ولا يحصي نقما أفلاطون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني والقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صلى الله عليه وسلم اس سے بلند پڑھ سکتے تھے بہت حسین بہت ہی خوبصورت سجیوی گفتگو کر رہے تھے فرما رہے تھے جناب علی ناصر صاحب اور یہ بارگاہ ان سے پہلے آصف بھائی نے بہت اچھا پڑھا جب پڑھتے ہیں اچھا پڑھتے ہیں بہت دیر سے آپ عبادت میں مصروف ہیں میرے بھائی جناب تنویر صاحب نے حکم فرمایا آج اس محفل کے لیے ان کے رفقا ان کے خاندان کے ان کے عزیز و قارب سب یہاں موجود ہیں میں نے آپ کے سامنے سورہ کہف کی 110 آیت پڑھی ہے بہت سوچتا رہا کہ کون سی آیت اس محفل کے لیے منتخب کی جائے تو جس آیت کو دیکھ رہا تھا ایسا لگ رہا تھا جیسے عاشق معشوق سے بات کر رہا پورا قرآن عاشق و معشوق کی گفتگو ہے ممکن ہے کوئی جوان سوچے کہ مولانا یہاں کہاں عاشق کی بات لے آئے یہ محفل میں کہاں معشوقوں کی بات لے آئے یہاں اگر عشق کی بات نہیں ہوگی تو کہاں ہوگی یہ کربلائیوں کا مجمع ہے کربلا تو زمین عشق میں نے نہیں کہا یہ مولا علی نے فرمایا جب جنگ صفین سے لوٹے اور کربلا سے گزر ہوا تو آپ نے فرمایا یہاں خیمے لگاؤ مجھے رکنا ہے تو ایک صحابی نے پوچھا کہ یا علی یہ بہت خوش آب و ہوا جگہ نہیں ہے کسی اور جگہ رکیں حضرت نے فرمایا ہاں ہونا مسار و شاق یا عاشقوں پہ اترنے کے لیے یہ شاق کے آنے کی جگہ ہے تو عاشق تو ویسے ہی جب لفظ عشق اگر بولنا بھی ہے تو اسی جگہ بولنا ہے جہاں میں اور آپ بیٹھے ہیں یہ جو صورت سے عشق ہوتا ہے نا یہ عشق غلط ہے جو صورت سے عشق ہوتا ہے وہ عشق غلط ہے جو سیرت سے عشق ہوتا ہے وہ عشق صحیح ہے اور پھر عشق کی دو قسمیں ہیں عشق مجازی اور عشق حقیقی پھر تسلی دے دوں آپ کو کہ یہ عشق اور عاشق اور معشوق کی جگہ ہے جہاں ہم بیٹھے ہیں جو ابراہیم علیہ السلام آگ میں کودے تھے نا علامہ اقبال کہتے ہیں کہ وہ ابراہیم نہیں کودے تھے عشق کودا تھا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ابھی مہوے تماشائے لبے بام رہی عقل تو چھت پہ کھڑی دیکھتی رہ گئی اور عشق کود گیا بھئی ابھی میں دیکھ رہا ہوں بعض جگہ تو میرے عزیزوں کو پہلو بدلنے کی جگہ نہیں مل رہی یہ اگر پیر اٹھائیں گے تو برابر والے کو تکلیف ہوگی
कुछ दोस्त ऐसे खड़े हैं, कुछ तो ऐसी जगह बैठे हुए हैं कि इंशाल्लाह छत पक्की होगी। तो ये तकलीफ में है ना बात जगह। तो ये इस मंजर को देखकर मुझे इकबाल के दो मिसरे याद आ गए कि इकबाल कहते हैं कि इश्क पर आमाल की बुनियाद रख। ये पसीने आ रहे हैं और साथ जमीन भी मुमकिन है बहुत ज्यादा, बहुत हमवार ना हो, कोई कंकर भी छुप रहा हो, लेकिन जहर जाए नहीं जाना उस तरफ। इकबाल कहते हैं इश्क पर आमाल की बुनियाद रख, अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं। तो तनकीद करती है यूं क्यों ऐसे क्यों इन मिन अगर मगर, मगर इश्क कहता है कि कूदा आ जाओ, ये आने की जगह है, ये इश्क की जगह है। इस वक्त बदन को तकलीफ हो रही होगी मगर रूह को गिजा मिल रही है। जहां बदन को तकलीफ हो रही हो वहां रूह को गिजा मिलती है, जहां रूह को तकलीफ होती है वहां बदन को गिजा मिलती है। ये दोनों साथ रहते हैं मगर दोनों में दोस्ती नहीं है। रूह और बदन हमारा साथ साथ जरूर है मगर इन दोनों में शदीद दुश्मनी है। एक का रुख किसी और तरफ है, एक का रुख किसी और तरफ है, एक कुछ और खाना चाहता है, एक और कुछ खाना चाहता है, एक आसमानों पे जाना चाहती है, एक बस्तियों में रहना चाहता है। वो क्या कमाल हो इस फर्श अदा का, क्या कमाल है इस फर्श अदा का कि हम बैठते जमीन पर है सैर आसमानों की होती है। यानी यहां बदन तकलीफ में, बदन बदन तकलीफ में है मगर रूह को गिज़ा मिल रही है। थक तो नहीं रहे मेरी बातों से? तो बात मैंने कर दी तो आप सुन लीजिए कि ये जो है इश्क है ये, और खबरदार किसी के कपड़े फटे हुए हो तो उससे उलझिएगा नहीं। ये जगह जहां इस वक्त हम बैठेंगे ऐनक बदलने की जगह है, ये दीद बदलने की जगह है। यहां आने वाला वो देखता है जो हुसैन दिखाना चाहता है। मैं एक जगह से गुजर रहा था, रास्ते में सांप बैठा हुआ था, मेरे बढ़ते हुए बदल रुक गए। मैं सोचने लगा ये मूजी है, हमला करेगा। अभी खड़ा मैं सोच रहा था कि कुछ लोगों ने दूर से मुझे देख के तबसरे शुरू कर दिए। वो देखो मौलाना को बड़ी बहादुरी की बातें करते हैं, बड़े लंबी लंबी गुफ्तगू करते हैं, सांप से बच रहे हैं। अब मैं सोचने लगा इनके चढ़ाने में आऊं या कलबंदी का सबूत हूँ। हाँ, बाद लोग चढ़ा के गायब भी हो जाते हैं ना। तो मैं अभी खड़ा सोच रहा था कि छोटा सा बच्चा मेरे बराबर में आके खड़ा हुआ और कहने लगा मौलाना ये प्लास्टिक का है। जैसे ही मुझे पता चला ये सांप प्लास्टिक का है तो मैंने उसी पर पैर रखा, उसे कुचलता हुआ चला गया। मालूम ये हुआ जब हकायक रोशन हो जाते हैं तो इकदाम भी तब्दील हो जाते हैं। सारी दुनिया जिस यजीद से डर रही थी हुसैन उसकी हकीकत को जानते थे। ये जगह ऐनक बदलने की जगह है। खबरदार को बड़ी गाड़ी ना आए वो अमीर नहीं होता। खबरदार जिसके कालड़ उधड़ा हुआ हो, पांचे फटे हुए हो, वो जलील नहीं होता। कोई दो तरह की चप्पलें पहनकर आया उसको जलील मत समझिएगा। जो बड़े घर से निकल के आ रहा उसे अमीर मत समझिएगा। क्या मालूम जो महंगी गाड़ी में आया हो वो इलाके का यजीद हो, और जो पैदल पैदल आया हो अल्लाह का वली हो। तवज्जो कर ली जी। ये जो दुआ है इस नारे की बरकत इनकी सेहत खराब कीजिए। तवज्जो कर ली आपने? एक एक बात करना चाह रहा था, अल्लाह करे हो जाए, मुझसे मुंतकिल कर दूं आप तक अपनी बात। ये किसी को हकीर मत समझो मेरे बच्चों, जवानों आपसे बात कर रहा हूँ। हिंदुओं को भी जलील मत समझो, ईसाइयों को भी हकीर मत समझो, गैर मुस्लिमों को भी कमजोर मत समझो। सुन्नी तो वैसे ही हमारी जान है। दरे हुसैन पे मिलते हैं हर मिजाज के लोग। दरे हुसैन पे मिलते हैं हर मिजाज के लोग, ये दोस्ती का वसीला है दुश्मनी का नहीं। आपको कोई मिले तो मुझे मिलवाइएगा। ये जो भीख मांग रहे होते हैं ये जलील है, फकीर नहीं है। फकीर मांगता नहीं है, देता है। अपने मौला पे इश्क देता है, अपने मौला पे तवक्कुल देता है।
अपने मौला से वाबस्तगी अदा करता है। तो ये फकीर जो इस तरह के होते हैं, जो देने वाले जो वाकई फकीर हैं, बहुत कम है, मगर पता नहीं होता ना ये कौन है, सबका ख्याल रहे इस बहाने। तो एक ऐसे ही फकीर गुजर रहा था बाजार से, तो एक दूध वाले ने आवाज लगाई, दूध पियोगे? तो पहले तो उसकी दुकान को अच्छी तरह देखा, इसलिए कि हर एक का खाते नहीं है। तो कहने लगे हाँ पिला दो। उसने एक कटोरा भर के दूध कर दिया, दूध पी के चलने लगे तो पैर कीचड़ में चला गया। छींटे जोड़ रही तो दीवार के किनारे दो आशना खड़े बातें कर रहे थे, एक लड़का और एक लड़की, दो आशना खड़े में बातें कर रहे थे। तो छींटे जाके लगी लड़की के मुंह पे, तो लड़की को तो कुछ इतनी परेशानी नहीं हुई, लड़के को परेशानी हो गई। वो आगे बढ़ के दो चार थप्पड़ मुक्के मारना शुरू हुआ, तुम्हें नजर नहीं आता, देख के नहीं चलते, क्या किया तुमने ये? तो आसमान को देख करके लगे या अल्लाह, कभी दूध पिलाता है कभी थप्पड़ लगवाता है। तो जैसे इसने कहा ना, कभी दूध पिलवाता है कभी थप्पड़ लगवाता है, वो लड़की गिरी तड़पी मर गई। लोग जवाब गए, कहने लगे भाई ये तो अल्लाह का वली है, इसने बद्दुआ की औरत मर गई। नहीं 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 नहीं, मैंने किसी को नहीं मारा, दो यारों का मसला है, एक ने मुझे मारा एक ने उसे मारा। मैंने अपनी बात तमीदी बात मुकम्मल की, पूरा कुरान आशिक व माशूक की गुफ्तगू है। अब मैं कैसे तय करूं कि नबी आशिक है या माशूक है? मैं और आप कैसे तय करेंगे कि नबी अल्लाह के आशिक है या अल्लाह नबी का आशिक है? इसलिए कि कभी ये ऐसी बातें करते हैं जैसे ये आशिक हो, कभी वो ऐसी आयतें नाज़िल करता है जैसे वो आशिक हो, कभी ये कह रहे होते हैं या का नअबुदु व या का नस्तईन, कभी वो कह रहा होता यासीन ताहा मुजम्मिल, कभी उधर से इश्क के पैगाम है कभी इधर से इश्क के पैगाम है। मैं कैसे समझूं कौन आशिक है? तो मैं एक घंटे की गुफ्तगू को अगर एक जुमले में समेटना चाहूं तो मैं ये कहूंगा, जब ये अहमद होते हैं तो आशिक होते हैं, जब मोहम्मद होते हैं तो माशूक। मुझे आसमानों में अहमद कहा जाता है, फिल आर्ज़ीन मोहम्मद, और मुझे जमीन पर मोहम्मद पुकारा जाता है। आसमानी नाम अहमद है और जमीनी नाम मोहम्मद है। हजरत ईसा भी आसमान वाले नबी को जानते थे ना, तभी फरमाया वमुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बादी इस्मुहु अहमद, मैं तुम्हें एक ऐसे रसूल की बशारत देता हूं जो मेरे बाद आने वाला है जिसका नाम अहमद है। हजरत ईसा सैकड़ों साल पहले फरमा रहे हैं कि एक रसूल की बशारत देता हूं, मुल्ला ये कहता है कि 40 साल के बाद नबी। अगर आपसे कोई कहना कि नबी 40 साल के बाद नबी हुए तो उनसे कह दीजिएगा नबी 40 साल के बाद नबी नहीं हुए, तुम्हें आने में 40 साल देर लगी है। पूछे मौला अली से कि नबी कब से नबी है, पूछे जनाबे अल्लाहु अकबर खदीजतुल कुबरा से कि कब से नबी है। और याद रहे कौन हमें नबी बताएगा, कौन नबी बताएगा हमें? हुक्म यह है कि मेरे नबी पे गौर करो, फजाइल भी उसके सुनो पढ़ो, उसकी सीरत पे अमल करो। कहां से लेंगे हम नबी? कौन बताएगा हमें नबी के फजाइल? कौन समझाएगा हमें नबी के फजाइल? मिसाल के अलावा कुछ और नहीं है। शाहकोट के चौराहे के ऊपर दो बड़ी गाड़ियों में एक्सीडेंट हो जाए, मिसाल मसलन, बहुत आवाज आए, लोग देखने के लिए उस जगह पर पहुंचने लगे, एक दूसरे से रابطे करने पहुंचो, एक हादसा हुआ है। जिन्होंने गाड़ियों को टकराते हुए देखा उन्होंने देखा कि इतने जख्मी हैं और इतने मर गए हैं, और ड्राइवर का यह हाल है और गाड़ी का यह हाल है, और गाड़ी फना ऐसी थी फना ऐसी थी। और जो एक घंटे बाद पहुंचे उन्होंने जनाजे नहीं देखे, उन्होंने कहा नहीं मरा कोई नहीं है, हाँ एक्सीडेंट हुआ है। जो और दो घंटे बाद पहुंचे उन्होंने जख्मी भी नहीं देखे, उन्होंने कहा नहीं जख्मी भी कोई नहीं हुआ, दो गाड़ियों में एक्सीडेंट जरूर हुआ है। दो और जो 6 घंटे बाद पहुंचे उन्होंने कहा साहब हाँ दो गाड़ियों में एक्सीडेंट जरूर है मगर नुकसान किसी का नहीं हुआ। जो और 6 घंटे बाद पहुंचे तो दो गाड़ियां भी वहां नहीं थी, वो उठा के ले गए थे लोग, जिसकी थी वो ले गया था। कहने लगे नहीं हादसा जरूर हुआ है मगर इस गाड़ी में नहीं उस गाड़ी में हुआ है। वाकया एक है, रिवायतें इतनी क्यों है? उसकी वजह यह है कोई नबी का 2 साल का साथी है, कोई नबी का 4 साल का साथी है, कोई नबी का 6 साल का साथी है। हमें नबी उससे पूछ रहे हैं जो नबी की गोद में आया है।
अली बताएंगे कि नबी कैसे हैं। लिहाजा आवाज आई, या अली सिर्फ लना नबी अना कांदना नरा, या अली हमें नबी ऐसे बताएं गोया हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। मेरे मौला ने खुतबा इरशाद फरमाया, उस खुतबे में सरकार के फजाइल बयान फरमाए। तारे मुंह सर से लेकर और नाखूने पा तक मौला अली ने नबी के मौजूदे बयान फरमाए। अली बताएंगे कि अल्लाह ने नबी को क्या मकाम अता किया है। फरमाते हैं लेकुल उदबिन अला मौजूदतिन, मौला अली के अल्फाज है, नबी को अल्लाह, नबी के हर उज्व को अल्लाह ने एक मौजजा अता किया। सरकार दो जहां के बालों के मौजजे, नबी के पसीने के मौजजे, नबी के लुआबे दहन के मौजजे, नबी की आंख से चपकने वाले आंसू के मौजजे, सरकार दो जहां के नाखूने पा और नाखूने हाथ के मौजजे, एक एक मौजजे को मौला अली बयान फरमा रहे हैं। और मौला अली की जबान से क्या शान है जो मौला नबी की बयान हो रही है। फरमाते हैं कुल्लमा मशा मा अहदिन काना अतबलो मिनहु इन काना तवीला। क्या हसीन जुमला है मौला अली का। फरमाते मेरे नबी जब किसी लंबे कद वाले के साथ चलते थे ना, कोई लंबा कद वाला मेरे नबी के साथ चलता था ना, नबी के साथ आने की वजह से उसका कद छोटा हो जाता था। कोई नबी से ऊंचा नजर नहीं आता, मौला अली फरमा रहे हैं। सारा शहर कहता था इसका कद ऊंचा है, मगर जब वो नबी के बराबर आता था उसका कद छोटा नजर आता। जो इतनी देर के लिए, जो अल्लाह इतनी देर के लिए अपने नबी से किसी को बड़ा ना देखे, उस नबी की शान और अजमत को अली बयान फरमा रहे हैं। फरमाते जिस सवारी पर बैठ जाते थे मौला अली फरमाते, जिस सवारी पर नबी बैठ जाते थे, लम यसिन व लम यहरिन, न वो बूढ़ी होती थी न बीमार। जिस सवारी पर भी सरकार बैठे, जिंदगी भर में वो कभी बूढ़ी नहीं हुई, वो गुम जरूर हो गई, वो नापैद जरूर हो गई, मगर वो सवारी कभी बूढ़ी नहीं हुई। नबी के कोई 17 सवारियां थी सरकार के पास, 4 ऊंट थे, 6 ऊंटनियां थी, कितने घोड़े थे, कितने खच्चर थे, कितने गधे थे। खैबर की फतह के मौके पर जब माल गनीमत में जानवर लाए गए तो सारे जानवरों को बांध बांध के खड़ा किया जा रहा था कि सरकार जब फरमाएंगे तब तकसीम होंगे। हजरत ने देखा कि एक गधा है जो रस्सी छुड़वाना चाहता है, लपक रहा है नबी की तरफ, बार बार देख रहा है। सरकार ने एक सहाबी से फरमाया इसकी रस्सी खोल दो। जब उसकी रस्सी खोली तो वो दौड़ता आया और नबी के पैरों का उसने बोसा दिया। सरकार से कुछ कहने लगा। सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूलल्लाह ये क्या कह रहा है। हजरत ने फरमाया ये मुझसे कह रहा है कि हमारे आबाओ अजदाद की पुश्त पर कोई ना कोई नबी या वसी या नबी बैठा है। अब बहुत अरसे से हमारी पुश्त पर कोई नबी या वसी या नबी नहीं बैठा। या रसूल अल्लाह कुछ देर के लिए आप सवारी कीजिए या अली से कहिए बैठे। सुभानअल्लाह। सरकार ने कुछ देर के लिए उसने सवारी फरमाई और फिर अपने असाब से फरमाया अब ये मुझसे मंसूब हो गया है, मैं इसका नाम रख रहा हूं। हजरत ने उसका नाम याफूर रखा। सर्च कर लीजिए, याफूर जो नबी की सवारी थी गधा था, सरकार ने उसका नाम याफूर रखा। या एन फे वाओ रे याफूर। नबी के बैठने की बरकत से वो इतना समझदार हो गया था कि हजरत अगर उसके ऊपर कोई सामान रख के फरमाते थे ना, फला साहबी को देकर आ जाओ, उसी को देकर आता था। फरमाते थे फला को बुला कर ले आओ, तो ये उसी के दरवाजे पे जाके आवाज लगाता था, उसे बुला कर ले आता था। मुझे एक जुमला कहने दीजिए, जो नबी की बात को समझे मैं उसे गधा कैसे कहूं, और जो नबी की बात को न माने मैं उसे मुसलमान कैसे कहूं। नबी के बैठने की बरकत थी कि जो 50 साल बाद भी करबला में जवान है। जुलजना मसाइब का दिन नहीं है। इमाम की शहादत के बाद किसरे साहब ने कहा था ना कि कोई जुलजना को तीर न मारे। मैंने बचपन में नबी को इस पर बैठे देखा, 50 साल के बाद बोल रहा है।
साद इब्न अबी वक्कास का बेटा, उमर इब्न साद इब्न अबी वक्कास एक बहुत बड़े सहाबी का बेटा है जैसे इमाम हुसैन को मारा। टॉप 10 सहाबियों में से थे हजरत साद इब्न अबी वक्कास, उनके बेटे ने इमाम हुसैन को करबला में मारा। वो कहने लगा मैंने खुद नबी को इसके पैसे देखा है। इसका मतलब यह है कि नबी की बरकत की वजह से वो बूढ़ा नहीं हुआ। और फिर फुरात में चला गया, गायब हो गया। इमाम जब जहूर फरमाएंगे तो इमाम जमाना उस पर बैठ कर आएंगे। आदत करें जुलजला की शबी बनाने की, ज्यारत करें जुलजला की शबी को बनाकर, इसलिए कि कुछ मुद्दत के बाद हमें उसकी ज्यारत होने वाली है। कुछ ही मुद्दत रह गई है, मुझे तो इमाम के जहूर की खुशबू आ रही है। इमाम आने वाले हैं, खुशबू आ रही है मुझे, इसलिए मुझे खुशबू इसलिए आ रही है कि हदीस कहती है कि जब हजरत ज़ुहूर फरमाने वाले होंगे तो हकायक खुलना शुरू हो जाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हकायक खुलना शुरू हो गए। अब से 10 साल पहले काले कपड़े पहनना बिदअत था, अब सुन्नत हो गया है। अब से 20 साल पहले हुसैन मौला पे रोना बिदअत था, अब सुन्नत हो गया है। मेरे भाई सही जगह पर आ रहे हैं, हम कहीं नहीं जा रहे, हम अपनी जगह पर बैठे हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये इमाम बारगाह, ये बड़ी बड़ी जगहें छोटी पड़ रही हैं, ये इमाम बारगाह छोटे नहीं पड़ रहे, हुसैनियों में इजाफा हो रहा है। और मैं इन शिया बच्चों से कहूंगा थोड़ा सा अपना अखलाक और हम अगर बेहतर कर लें, अपने आप से कह रहा हूं, अगर मैं अपना अखलाक और थोड़ा सा बेहतर कर लूं तो हुसैन की तरफ आने के लिए लोग तरस रहे हैं, इस दरवाजे की तरफ आने के लिए लोग तरसे हुए प्यासे हैं। एक इशारा देंगे सब आ जाएंगे। खबरदार, खुद नियाज बनाई खुद खाली, ये कोई हुनर नहीं है। उन्हें नियाज खिलाओ जो खाते नहीं है, वापस कर दे तो फिर भेजो, फिर वापस कर दे तो फिर भेजो। और नाराज ना हो, ये आपका और उसका मसला ही नहीं है, उसका और हुसैन का मसला है। मैं मिंबर इमाम हुसैन पर बैठ कर ये कह सकता हूं कुछ ही दिन के बाद उनकी तरफ से नियाज आएगी, हम भी तो नियाज करते हैं। अखलाक से बेहतर कोई तबलीग नहीं है। हम सब अपनी अपनी जगह विलायत अली के मुबल्लिग हैं, हम सब अपनी अपनी जगह नबी की तबलीग के मुबल्लिग हैं। मौला अली फरमा रहे हैं नबी की शान में एक शान, फरमाते हैं मेरे नबी का साया नहीं था। सुन्नी शिया ने इस बहस को बांधा है, सरकार दो जहां का साया नहीं था। थक तो नहीं रहे मेरी बातों से? सरकार का साया नहीं था। क्यों साया नहीं था? इसलिए कि साया जो होता है ना, साया जो होता है ना, वो अंधेरा होता है, और नूर से अंधेरा साजन नहीं होता। वजूद है नूर और इससे अंधेरा कैसे साजन होगा? और दलील दे दूं, एक सुन्नी आलिम बड़ा हसीन जुमला कहता है, वो कहता है काना इन्ना नबी काना जिल्लुल्लाह, नबी अल्लाह का साया थे, वह इन्ना जिल्लल्लाह जिल्लल्लाह, और साये का साया नहीं होता। अच्छा, ये मजमून अगर आप थोड़ा सा सुनना चाह रहे हैं तो एक जुमला और कहूंगा, मेरे मौला नबी का साया नहीं था। क्यों नहीं था? इसलिए कि साया कभी आगे निकल जाता है, साया कभी पीछे रह जाता है। जो आगे निकल जाए उसे गाली कहते हैं, जो पीछे रह जाए उसे मुकस्सिर कहते हैं। नबी को ना गाली चाहिए ना मुकस्सिर चाहिए, नबी को शिया चाहिए। सरकार ने गदीर में फरमाया जो आगे चले गए उन्हें वापस बुलाओ, और जो पीछे रह गए उनका इंतजार करो। मैं तो आसिफ भाई सोच रहा था ये कौन थे जो नबी के आगे चले गए थे जी। मुझे अपने दो मिसरे याद आ गए। अर्ज किया था कि यूं भी नबी के आगे चले हज गुजार लोग, यूं भी नबी के आगे चले हज गुजार लोग, क्योंकि नहीं थे मालिक अश्तर गदीर में। सलावत पढ़ने मोहम्मद व आले मोहम्मद। भाई वक्त बहुत हो चुका है, आप भी बहुत देर से इबादत में हैं, हम मीलाद वाले भी हैं और सीरत वाले भी हैं। ये करबलाइयों का जो अंदाजे फिक्र है ना, ये नहीं है कि हम मीलाद मनाते हैं सीरत नहीं मनाते हैं। कुछ मीलाद वाले हैं कुछ सीरत वाले हैं। मीलाद वाले सिर्फ और सिर्फ
सरकार की अदाओं को देखते हैं जी, और सीरत वाले सरकार की बशरियत को देखते हैं। हम मीलाद वाले भी हैं, हम सीरत वाले भी। जो मीलाद वाले हैं वो लाने नालेने मुबारक पर गौर करते हैं, जुल्फों पे गौर करते हैं, सुरमे पर गौर करते हैं, उस कंघी पर गौर करते हैं जिनसे सरकार वालों में उसे फेरा करते थे। सरकार दो जहां आते कैसे थे, जाते कैसे थे। ये जो मीलाद वाले लोग हैं वो सिर्फ इसके ऊपर गौर कर रहे होते हैं। इनका भी अजीब अंदाज है, ये रात की तारीकी में नबी के हाथ से गिरती हुई सुई तो देख लेते हैं, मगर गदीर की धूप में नबी के हाथों पे आली नजर दी। माशाल्लाह सांस बहुत लंबा है। कुछ लोग हैं जो इसी अंदाज से सोच रहे होते हैं, हम मीलाद वाले भी हैं और हम सीरत वाले भी। किसी भी कामयाब शख्सियत के सीरत के चार पहलू हैं, चार उन्वानात हैं अगर किसी कामयाब इंसान को ढूंढना है। सबसे पहला उन्वान देखा जाएगा उसका उसके रब के साथ, उसका अपने रब के साथ कैसा ताल्लुक है। सारे जहान के लिए इसके पास टाइम है, मगर दो रकत की नमाज का टाइम नहीं है। ये नाकाम आदमी है, ये आदमी कमजोर है, इसकी शख्सियत में कमजोरी है। अपने रब के लिए इसके पास कितना टाइम है भाई, देखा जाएगा इसका इसके रब के साथ ताल्लुक कितना गहरा है। दूसरा उन्वान देखा जाएगा, अल्लाह अकबर, देखा जाएगा इसका घर वालों के साथ ताल्लुक कैसा है। तीसरा उन्वान देखा जाएगा इसका इसका दुश्मनों के साथ ताल्लुक कैसा है। चौथा उन्वान देखा जाएगा जब ये गया तो क्या छोड़ कर गया। अपने जमाने में तो बहुत कामयाब था, मगर जाते हुए इसने बाद वालों का ख्याल नहीं किया। ये कामयाब इंसान नहीं है। नबी सरकार की, नबी मुकर्रम की जिंदगी के चारों ये उन्वान कमाल पर है। अपने अल्लाह से नबी का कितना ताल्लुक है, घंटे भर की गुफ्तगू को एक जुमले में कह रहा हूं। सारी दुनिया से अल्लाह कहता है बिस्तर छोड़ो मसल्ले पर आ जाओ, मगर अपने नबी से कहता है फुमिल लैला इल्ला कलीला, कभी बिस्तर पे भी चले जाओ। मेरे नबी कभी आराम भी कर दिया करो। सरकार का अपने रब के साथ इतना कहना था, सरकार का घर वालों के साथ कैसा ताल्लुक है, घर वालों में सबसे करीबी रिश्ता कौन सा है। मां एक रिश्ता ऐसा है जो आती बाद में है, मगर सबको निकाल कर ही दम लेती है। माफ कीजिएगा, यानी वो मां वहां बैठेंगे उस कमरे में रहेंगे इसलिए जो दौजा आ गई है। सबसे ज्यादा राजदाराना जो रिश्ता है ना है वो बहुत कमजोर, एक धागे से बंधा हुआ होता है। अनकह तो कबिल तो, एक धागा ही तो है। वो जो सबसे कमजोर रिश्ता है ना वो सबसे मजबूत हो जाता है। एक बुजुर्ग आलिम दीन के पास में गया, मैंने कहा नसीहत दीजिए मुझे नसीहत दीजिए, मैं तालिबे इल्म दीनी तालिबे इल्म। कहने लगे अगर तुम्हारी बीवी तुम्हारे पीछे नमाज पढ़ती है तो समझो आदिल है, अगर बीवी तुम्हारी हम तुम्हारे पीछे नमाज पढ़ने को तैयार नहीं है तो फिर अपनी इस्लाह करो भाई। ये सबसे देर में मानती है बात, डॉक्टर की बीवी डॉक्टर को नहीं मानती, इंजीनियर की बीवी इंजीनियर को नहीं मानती, सियासतदान की बीवी कहती है आपको तो कुछ आता ही नहीं है, और मौलवी का हाल भी अच्छा नहीं है। इतनी अच्छी तकरीर हमने की, हमें पता था कि बेगम साहिबा भी सुन रही है,
घर जाके हमने कहा आज आपने मजलिस सुनी, हमारी तकरीर सुनी, कहते हाँ बहुत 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 बड़ा मजमा था, बड़े नारे लग रहे थे। मैंने कहा आप भी तो बताए ना कैसी थी, कहते वो बताए कि जो आपको जानता ना हो। हाँ बेगम साहिबा नहीं मानती, वो चाहे वो बीवी डॉक्टर की हो, डॉक्टर साहब नुस्खा लिखने बैठे अपने बेटे के लिए, बेटा बस कई दिन से बीमार है। कहने क्या कर रहे हैं, कहिए तुम्हें पता नहीं कई दिन से बीमार है, दवा लिख रहा हूँ। कहने नहीं आपने लिखी, उनको भी आपने दवा दी थी, आज तक अच्छे नहीं हुए। डॉक्टर की बीवी हो, इंजीनियर की बीवी हो, मौलवी की बीवी हो, अपने शोहर को मानती नहीं है। ये कमाल है मुस्तफा सरकार का। जब नमाज पढ़ते हैं ना तो जनाब खदीजा पीछे नमाज पढ़ के बताती है सच्चा नबी है। ये दूसरा उन्वान है कामयाब इंसान के लिए कि घर वाले भी साथ दें। तीसरा उन्वान ये है कि ये दुश्मनों के साथ कैसे चले। मैं बच्चों जवानों सीरत नबी का एक जुमला कहना चाह रहा हूं, तुम्हारा किसी दोस्त से, किसी रिश्तेदार से, किसी पड़ोसी से अगर कोई झगड़ा चल रहा है, आज मीलाद मुस्तफा के सदके में उसे माफ कर दो, उसे फोन करके रब्ता करो, उसके सामने जाके खड़े हो जाओ कि तुमने ज्यादती की थी, मैंने भी कुछ कह दिया था, मैं नबी के सदके में तुम्हें माफ करूं। आप यकीन जानिए कि नबी के उम्मतियों का मयार बहुत ऊंचा हो जाएगा। सदके में नबी के सबको माफ करने का जज्बा, जिन्होंने पत्थर मारे सरकार को हिजरत करने पर आमादा किया। फतेह मक्का के मौके पर जब उन्हें लाया गया, हाथ बांधे हुए थे, हजरत ने फरमाया तुम कौन हो, आवाज दी गई कि ये वही है जिन्होंने आपको अजियतें पहुंचाई थी। दुश्मन के साथ नबी कैसे थे। और फिर अजीजो जा रहे हैं तो क्या छोड़ कर जा रहे हैं, कुरान और अहले बैत छोड़ कर जा रहे हैं। मुझे एक जुमला कहने की इजाजत दें और फिर इजाजत दें। नबी ने क्यों फरमाया इतनी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इतनाती अहले बैती, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, कुरान और अपने इतनत अपने अहले बैत। सरकार ने ये क्यों नहीं फरमाया कि इन्नी तारिकुम फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व असहाबी, मैं अल्लाह की किताब और अपने असहाब छोड़कर जा रहा हूँ, ये नबी ने क्यों नहीं फरमाया? इसलिए कि असहाब को 100 साल बाद 200 साल बाद खत्म होना था। असहाब हमेशा नहीं रहेंगे मगर अहले बैत हमेशा रहेंगे। नबी के कुरान के साथ, नबी के कुरान के साथ नबी के अहले बैत भी हमेशा रहेंगे। और आज भी नबी का कुरान है तो मानो अहले बैत भी है। मुझे अगर नजर नहीं आ रहे तो ये मेरी आंखों का मसला है, वो है हमेशा। हर चीज जो नजर ना आए उसका इनकार नहीं किया जाता। शादियों के अय्याम आ गए, अय्याम अदा खत्म हो गए, शादियां हो रही हैं, होंगी, दुल्हन बैठी होती है औरतों में, दूल्हा बैठा होता है मर्दों में, कनात लगी भी होती है, सारी औरतें दुल्हन को देख देख कर यकीन कर रही होती हैं दूल्हा है, और सारे मर्द दूल्हा को देख देख कर यकीन कर रहे होते हैं दुल्हन है। इन्होंने दुल्हन नहीं देखी, उन्होंने दूल्हा नहीं देखा, मगर एक का वजूद बता रहा है दूसरा है। जब नबी ने फरमा दिया कुरान और अहले बैत एक दूसरे से अलहदा नहीं होंगे, और अगर कुरान है तो मानो मेहंदी भी है। या अल्लाह हमारे बोलने को इबादत शुमार फरमा, इस आबादी पर अपना रहम और करम नाजिल फरमा। दुआओं की कबूलियत के लिए, इमाम के ज़ुहूर में ताजील के लिए, बानिया महफिल के रिज़्क़ इज़्ज़त में इज़ाफ़े के लिए, आप सबकी दुआओं की कबूलियत के लिए बुलंद तर सलावात।